किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि किसी की फितरत नहीं बदल सकते आप। अरे किसी की फितरत नहीं बदल सकते आप। प्याज प्यार से भी काटो तो आंसू निकल आते हैं। फिर जब जिंदगी तुम्हारी, सपने तुम्हारे, मंजिल तुम्हारी, हार जीत मेहनत सब कुछ तुम्हारी है। जिंदगी, सपने, मंजिल, हार जीत, मेहनत सब तुम्हारी है। फिर ये फालतू लोगों की बातें सुनकर हार जाना कौन सा नाटक है।